क्या खांसी और उसके साथ होने वाली कमजोरी से आप भी बहुत परेशान हैं? तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में, हम बताएंगे घरेलू उपचार जिससे मिलेगा आपको बहुत ही जल्द आराम। इसके लिए आपको करना ही होगा कि 20 ग्राम काले मिर्च, 100 ग्राम बादाम, 150 ग्राम खांड या मिश्री आप ले सकते हैं। इसको मिक्स करके कूट कर एक पाउडर बना के शीशी में संभाल कर रख लेना है आपको। फिर सुबह और शाम गुनगुने दूध के साथ, आप चाहो तो इसे गुनगुने पानी के साथ में 1 ग्राम आपको इसका सेवन करना है, गुनगुने दूध या गुनगुने पानी के साथ में। आपको पुरानी से पुरानी खांसी में भी आराम मिलेगा और साथ ही साथ कमजोरी अगर आपके शरीर में है तो उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही कमेंट में अपने सवाल हमें लिखते रहें। धन्यवाद।